बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्टीमेट स्ट्रीट फूड में हाजिर खिदमत है हमारे मामले खसूसी हैं जमाल भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जमाल भाई, आपके यूट्यूब के ऊपर तकरीबन ऑलमोस्ट सारी रेसिपीज वायरल हो रही हैं, तो आज आप क्या बनाने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आप लोगों की मेहरबानियाँ हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमें पसंद करते हैं। क्या हाल है? सब ठीक ठाक है? ठीक से ठीक है, खैर खैरियत से हैं। हम आज आपके साथ अपने होटल की एक रेसिपी शेयर कर रहे हैं जिसको अंडा ग्रेवी कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो नाज़रीन बताते चल रहे हैं कि हमने ये 5 अंडे लिए हैं, इसको हमने बॉयल करके रख लिए हैं। अब इसको एक बाउल के अंदर शिफ्ट कर लेते हैं। इसमें हम हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और चुटकी भर हम इसमें हल्दी शामिल करते हैं। चुटकी भर इसमें हम नमक डाल लेते हैं। अब इसको हम इसी तरह अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर लेते हैं। तो हस्बे दस्तूर हस्बे रिवायत हमने लोहे की कढ़ाई ली है। तो सबसे पहले हम आग जला लेते हैं। इसके अंदर हम 2 टेबलस्पून ऑयल डाल लेते हैं। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसके अंदर हम ये अंडे डाल लेते हैं। इसको हम थोड़ा सा इसके अंदर फ्राई करेंगे। तो इसको हमने थोड़ा सा फ्राई कर लिया है अंडों को, तो इसको आप निकाल लेते हैं प्लेट के अंदर। तो ये दरमियाने साइज़ का हमने प्याज लिया है, इसको मोटा मोटा काट के चॉप कर लेते हैं। तो प्याज को हमने चॉप कर लिया है, इसको एक प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं। तो 2 दरमियानी साइज़ के हमने टमाटर ली है, इसको भी इसी तरह मोटा काट के चॉप कर लेते हैं। तो टमाटर को भी हमने चॉप कर लिया है, इसको एक प्लेट के अंदर डाल लेते हैं। आग जला लेनी है और इसके अंदर हम आधा कप ऑयल डाल लेते हैं। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसके अंदर हम 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा डाल लेते हैं। अब इसके अंदर जो हमने प्याज चॉप किया था ये डाल लेते हैं साथ। प्याज को हमने ब्राउन नहीं करना है, बस सिर्फ इसका पानी खुश्क हो जाए। तो इस मौके पे हम इसमें 1 टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो इस मौके पे हम ये टमाटर हमने चॉप किए थे इसके अंदर डाल लेते हैं। तो इस मौके पे हम इसके अंदर स्पाइसेस शामिल करने लगे हैं। तो ये हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर इसके अंदर डालेंगे, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून नमक और 1 टीस्पून धनिया पाउडर इसके अंदर शामिल करेंगे। तो इसको हम अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि ये जो कच्चापन है टमाटरों का ये इसके अंदर ख़त्म हो जाए। तो फिर समझें कि आपकी ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। तो मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। अब इस मौके पे हम इसके अंदर दही शामिल करेंगे। तो दही को अच्छी तरह से हम फेंटेंगे। जमाल भाई, दही कितना है? 1 पाव दही लिया है, इसके अंदर शामिल कर लेते हैं। अब इसको 2-3 मिनट तक हमने मज़ीद भूनना है ताकि जो दही का पानी है वो अच्छी तरह से खुश्क हो जाए। जमाल भाई, इस रेसिपी की ड्यूरेशन कितनी है? 15 से 20 मिनट के अंदर रेसिपी तैयार हो जाती है। ठीक हो गया। तो हमने 3 अदद सब्ज़ मिर्ची ली थी, उसको इस तरह हमने काट कर लिए हैं, इसके अंदर शामिल कर लेते हैं अभी। तो इसको मज़ीद 1-2 मिनट तक हम भूनेंगे, फिर इसके अंदर हम अंडे शामिल करेंगे। तो मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसके अंदर थोड़ा सा हम पानी शामिल कर लेते हैं ग्रेवी के लिए। आधा गिलास हमने इसमें पानी ऐड किया है। अब इसको हम थोड़ा सा उबाला देंगे, अच्छी तरह से पकाएंगे इसको। तो जमाल भाई, इसमें अंदर आपने आलू भी शामिल करने हैं? आलू ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है। अगर पसंद करते हैं आलू डाल सकते हैं, ना पसंद करें तो कोई मसला नहीं है इसमें। तो इस मौके पे हम इसके अंदर गरम मसाला पाउडर शामिल करने लगे हैं। 1 टीस्पून हमने इसके अंदर गरम मसाला पाउडर शामिल किया है और 1 टीस्पून हम इसके अंदर कसूरी मेथी शामिल कर देंगे इस तरह मसल के। तो मेथी से एक तो इसका जायका अच्छा बनता है, दूसरी इसके अंदर खुशबू बहुत ज़बरदस्त किस्म की पैदा होती है। तो मेथी वैसे ही बहुत अच्छी चीज़ है, इसकी बहुत से अफादियत है। तिब्बी नबवी में इसके बारे में बहुत सारी अफादियत इसकी आई है। तो आप इसको ज़रूर इस्तेमाल किया करें सालन में। तो इस मौके पे हम ये अंडे शामिल कर लेते हैं इसके अंदर।
ये हमने 2 अदद आलू लिए थे, इसको इस तरह मोटे मोटे हमने काट के उबाल लिए थे, वो भी इसके अंदर शामिल कर लेते हैं। और जैसे कि जमाल भाई बता चुके हैं कि बॉयल शुदा जो आलू हैं बेसिकली ऑप्शनल हैं। कुछ लोग आलू पसंद करते हैं, तो अगर आप चाहें और आप पसंद करते हैं तो आलू का इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। तो अब ये थोड़ा सा धनिया सब्ज़ इसके अंदर शामिल कर लेते हैं। तो हमारी अंडा करी की रेसिपी बिल्कुल रेडी है, तो इसको हम डिश आउट करते हैं। तो जनाब ये थी हमारी अंडा ग्रेवी या अंडा करी, इसके मुख्तलिफ नाम हैं की रेसिपी। उम्मीद ये करते हैं कि ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ये प्योर रेस्टोरेंट स्टाइल था जो जमाल भाई ने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की, तो उम्मीद करते हैं कि पसंद आई होगी। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी और टॉपिक के साथ फिर हाजिर खिदमत होंगे, तो तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।